जदि आपणक पिलांकु कफ सिरप दउछु ताले एबे ही रही जाओ, एबे ही ए वीडियो को देख बिकज एबे कौन हेची कि कफ सिरप लागी 20 जन छोट पिलांकर मृत्यु घटी। एही पिलांकर बयस 5 वर्षरु कम थिला। एक्चुअली काश नागी पिलांकु कोल्ड रिप नामक एक कफ सिरप दियागल। पिला ताको खाइबा द्वारा तांको किडनी फेल होइगला, सेतिपई छोट पिलांकर मृत्यु घटिला। कौन पई पिलांकर मृत्यु घटिला? से कफ सिरप रे कौन थिला? जेते बड़े कफ सिरप रो क्वालिटी टेस्ट करा गला, से सीरम रे बहुत हार्मफुल केमिकल बाहरला। कफ सिरप मेडिसिन रे डाइइथाइनिल ग्लाइकोल रो परिमाण 0.1% रु अधिक न होबा दरकार, नहले ये बहुत टॉक्सिक हो जाए। खास करी ये छोट पिलांको ऊपर बहुत क्षति पहुंचाए। से कफ सिरप रे डाइइथाइनिल ग्लाइकोल रो परिमाण 48.6% थिला। एते अधिक थिला कि से छोट पिलांकर डायरेक्ट किडनी फेल कर देला, सेतिपई पिलांकर मृत्यु घटिला। तापरे ए कफ सिरप बनाउथिबा कंपनी लाइसेंस कैंसल करा गला। सरकार तरफ एही नोटिस आसिला कि पिला 2 वर्षरु कम ताकू कफ सिरप दबा बंद कर, ताकू कफ सिरप दबा को अवॉइड कर। काश एक नेचुरल प्रोसेस, से आपे आपे ठीक होई जिवो। जदि 2 वर्षरु ऊर्ध्व पिला ताहाले डॉक्टरंकर परामर्श अनुଯାयी कफ सिरप दियंतु, लिमिटेड क्वांटिटी रे, ना कि तम मन इच्छा। सरकार तरफ मोर एक प्रश्न अच्छी, छोट छोट पिलांकर कौन भूल थिला कि से एते छोट बड़ू मरीगले? टिके लांच पाई एपरी एक कंपनी को लाइसेंस दिया गला, ता द्वारा कि 20 जन पिलांकर मृत्यु घटिला। केबे आम भारत सुधरिबो? केबे बंद हबो ये सब?